सैकड़ों लीटर गन्ने का जूस पी जाती है, फिर कबूतर को मारकर भगा देती है। बेचारा कबूतर डर के मारे एक आइसक्रीम का पेड़ को लगाता है, फिर पानी को डालता है। अब आइसक्रीम का पेड़ बड़ा हो जाता है और कबूतर आइसक्रीम को ट्रक में भरकर दादी के पास ले जाता है। दादी मजे से सभी आइसक्रीम को खा जाती है, लेकिन फिर भी दादी का पेट नहीं भरता है। तो कबूतर को गुस्सा आ जाता है और कबूतर दादी को अपनी पीठ पर बैठाकर आसमान में फेंक देता है। बेचारी दादी उड़ते हुए एक आम के बगीचे में आ गिरती है और मजे से आमों को